बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है फ्रेंड, ठीक हो, खुश हो, तबीयत सब ठीक है। मैं उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैर व खैरियत से होंगे। मैं बुलंद पिया मोहम्मद यूसुफ और आपके अपने चैनल इस्लामी टेलर पर आप दोस्तों को खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, आज हम कफ लगाने का तरीक़ाकार सीखने वाले हैं। कुछ दोस्तों ने कमेंट के अंदर बताया था कि आप हमें सिलाई लगाने का तरीका बताएं, आप दोस्त कैसे सिलाई लगाते हैं। दोस्तों, आज हम इस वीडियो के अंदर पूरी तफसील के साथ सिलाई लगाने का तरीका भी सीखेंगे और कफ लगाने का तरीक़ाकार भी सीखेंगे। तो अगर आप दोस्त हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी वीडियो को लाइक करें, हमारी वीडियो को शेयर करें, अच्छे कमेंट करके हमें ज़रूर बताया करें। अब हम वीडियो शुरू करते हैं। ये वीडियो आज हम सीखने वाले हैं कि कफ लगाने का बिल्कुल सही तरीका और कफ कैसे हम लगाते हैं। आप दोस्तों को कुछ दोस्तों ने कमेंट के अंदर इजहार किया था कि आप हमें सिलाई लगाने का तरीक़ाकार बताएं, तो आज हम इंशाल्लाह कफ लगाने का तरीक़ाकार बताने वाले हैं। आप दोस्त देख सकते हैं ये हमारा कफ पड़ा है और ये हमने निशान लगा दिए हैं जहां हमने अंदर की तरफ जितना कपड़ा देना है बिल्कुल उसी तरह हमने नीचे वाला कपड़ा थोड़ा सा खींच लेना है यहाँ से। ये हमारा डबल सिलाई वाला सूट है और डबल सिलाई हम कैसे लगाते हैं वो भी इंशाल्लाह आपको पता चल जाएगा। और कफ लगाने का भी तरीका आप दोस्तों ने हमें बताया था कि सिलाई करने का तरीक़ाकार हमें बताएं, तो वो भी आप दोस्तों से हम इंशाल्लाह आज शेयर करने वाले हैं। आप दोस्त देख सकते हैं इसी तरह। दोस्तों, अगर दरमियान के अंदर हम यहाँ थोड़ी सी ये चोटें वगैरह जो डालनी होती हैं वो डालते हैं, ये आप दोस्त देख सकते हैं। यहाँ हमने बिल्कुल जो अक्सर ज़्यादा तौर आपने यहाँ से देख लेना है बिल्कुल आपकी ये प्लेट जो है बिल्कुल अच्छे तरीके से बैठ रही है या नहीं। ये देखें दोस्तों, आगे भी कपड़ा आपका बिल्कुल सीधा होना चाहिए और पीछे भी इसी तरह बिल्कुल कपड़ा सीधा होना चाहिए। और उसके बाद जब आप इस्त्री लगाएंगे तो इंशाल्लाह आपका जो कफ है और बाजू है बिल्कुल अच्छे तरीके से बैठ जाएगा। और सिलाई लगाते वक्त आप दोस्तों ने बिल्कुल ध्यान रखना है। कौन सी जगह पे ध्यान रखना है तो आप दोस्तों को हम बताते हैं कि ये जो पेला है ना, हमने सुई के ऊपर बिल्कुल हरगिज़ नहीं देखना। हमने इस पेले की जो अंदर वाली नोक है यहाँ हमने बिल्कुल इस नोक के ऊपर देखना है। ये जहाँ मैं कटर लगा रहा हूँ इसके अंदर वाली जो नोक है हमने यहाँ पे देखना है। और जो हम जिस कपड़े के ऊपर सिलाई लगा रहे होंगे तो हम उसको थोड़ा सा इसके हिसाब के मुताबिक देखेंगे, तो इंशाल्लाह हमारी सिलाई बिल्कुल सीधी आएगी, ऊपर नीचे नहीं होएगी। यहाँ हमने प्लेट डालनी है, तो कैसे हम प्लेट डालते हैं आप दोस्त देख सकते हैं। इसी तरह बिल्कुल हमने कपड़े को सीधा कर लेना है। सीधा करने के बाद आपने यहाँ बिल्कुल इसी तरह देख लेना है। पीछे भी आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। अगर आपका पीछे से मसला आ रहा है तो आपका कफ अच्छे तरीके से नहीं बैठेगा। अगर आपका पीछे से मसला दुरुस्त हो जाए बिल्कुल इसी तरह आपने ये प्लेट डालनी है, सीधी होनी चाहिए, टेढ़ी नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल इसी तरह। ये आप दोस्त देख सकते हैं बिल्कुल। अब हम इसको सिलाई लगा देते हैं। बिल्कुल हम आपने दोस्तों सुई के ऊपर बिल्कुल नहीं देखना, बस आपने पहले के ऊपर ध्यान रख के मशीन को चलाना है। ये आप दोस्त देख सकते हैं बिल्कुल। अगर आप सफाई से काम करना चाहते हैं तो यहाँ से आपने धागे को नीचे की तरफ खींच लेना है, ऊपर वाले धागे को। फिर आपने यहाँ अगर जोड़ का पता ना लगे तो आपने बिल्कुल इसके जोड़ के दरमियान के अंदर भी सुई को बिठाना है, इसी तरह बिल्कुल जोड़ के अंदर ही। या आप
बिल्कुल हमने जल्दबाजी नहीं करनी, ताकि हमारी सिलाई जो है बहुत अच्छे तरीके से लग जाए। आप दोस्त ये देख सकते हैं बिल्कुल हमने कप को लगा लिया है। तो इंशाल्लाह इसको आपको प्रेस करके दिखाएंगे कि हमारा बाजू कैसे बैठता है, तो कहीं मसला तो नहीं आता। तो इंशाल्लाह दोस्तों जो कफ हमने लगाया था आप दोस्त देख सकते हैं, बिल्कुल जो परेट हमने डाली थी वो भी आप दोस्त देख सकते हैं, बिल्कुल कहीं मसला नहीं आ रहा। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। जो कफ लगाने का तरीक़ाकार आज हमने इस वीडियो के अंदर आप दोस्तों से शेयर किया है। तो आप दोस्त इस साइड पे बिल्कुल देख सकते हैं, बिल्कुल कहीं मसला पेश नहीं आ रहा। और हम उल्टी साइड से भी देख सकते हैं, ये हमारी उल्टी जानिब है, ये देखें बिल्कुल ऊपर से भी बिल्कुल अच्छे तरीके से बराबर आ रहा है। और यहाँ भी आप दोस्त देख सकते हैं। तो आप दोस्तों से गुजारिश है, ये कफ लगाने का तरीक़ाकार आप दोस्तों को हमारा अच्छा लगा हो तो आप दोस्तों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करना है, और बेल को प्रेस करते आल पे क्लिक कर दें, ताकि मज़ीद आने वाली अच्छी वीडियो रेगुलर आप तक पहुँचती रहे। तो हम वीडियो का करते हैं एंड, अगली नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।